course, it is a good effort made by the government. I do appreciate. For the long run, it will be in the interest of entire nation. आपको क्या advantages क्या नजर आ रहे हैं? Very frankly speaking, I cannot tell you right now upfront. Till only yesterday it has been passed. But hopefully after some time, within a week's time, I will be able to say. Yeah, that is because compared to other nations, this bill is really good. What's good in this? Oh God, oh, you put me in a very awkward box, but I should tell you. No, no, because you need to justify. Yeah, it. I know. I cannot tell you anything abruptly, but as I know, Hindi speaking and Muslim, they would like to not to differentiate. Everybody should be taken at a same face value. That is what I am looking at. But there is a religion, Muslim, okay? They are not including in this. Because those who are migrated, those who are already staying in this country, they are allowed. They are not going to be affected at all. They are allowed, but what? Abhi kaise hai ki Afghanistan, Pakistan ho gaya, Bangladesh ho gaya, wahan se log aa sakte hain jo aur bhi pichhe jaate hain. Nahi, they should be restricted. Otherwise, the balance of, So that is the basically this bill all about. Yeah, so I know. That's what I'm asking, how this is, how this is profitable for them. How to justify. Yes. Well, that is true. उसमें क्या है? देखो, नेशन के लिए opposition का क्या है? खाली oppose करना है. They don't look as a national angle. Party is looking for individual angle. That's why they are not supporting. I'm sorry to interrupt you. A question of that. आपका क्या opinion है और आपको अगर लगता है ये justifiable है? नहीं, वो बराबर है. जो मोदी साहब कर रहे हैं as a prime minister is a good case. We got a good leader. So we must support. Public also supporting them. But one man cannot do anything. All these things. आप समझे? ये बिल के बारे में भी जो कर रहा है वो अच्छा ही है. नेशन के लिए यू हैव टू लुक एज ए नेशनल लेवल. ये जो बिल है, ये बिल हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं. ये बिल लोगों के खिलाफ है. इस बिल को हम सपोर्ट नहीं करते हैं. लोगों के किस तरह खिलाफ है? मिसाल के तौर पे भाई, सबको एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन मुस्लिम्स को ये लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं. तो हम इसके खिलाफ है बस. सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल वॉज बैडली रिक्वायर्ड बिकॉज देर आर थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पर्सन्स हु हैव आइदर सिख्स और हिंदूज और क्रिश्चन्स और पारसीज हु आर स्टेइंग इन अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश. दे हैव माइग्रेटेड बिकॉज दे आर परसिक्यूटेड रिलीजियसली फ्रॉम देयर प्लेसेस ऑफ ओरिजिन. However, when they are in India for so many years, they are not able to do any business legally. Every time they have to face the police, they have to face the harassment, they have to face prosecution, and they do not know what they should do. As a result, many of them, they try to sneak away from India either illegally or under some fraudulent documents, and they are constant in the zone of harassment. This particular amendment which is being brought now and passed by Lok Sabha, and tomorrow I am sure it will be also passed by the Rajya Sabha when it is introduced, it will provide not only relief to them but will also provide them an opportunity for making their contribution for India's prosperity. सर, इसमें सारे बैकवर्ड्स क्लास के लोगों को, जो भी हैं, रिफ्यूजीज हैं या जो भी हैं, उनको लिया जा रहा है, तो एक पर्टिकुलर रिलीजन को क्यों ये No, it is obvious. You see, because these countries, which are these countries? Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, these are the countries which have declared as Muslim countries. So Muslims are in majority there, and these communities are the minorities. So being minority, their women are being prosecuted, their women are being persecuted, they are being victimized. Many of them are forced to conversion. Many of them are being raped or murdered. So it's their condition is terrible, and today they have no place except India to look forward for even their mere existence. So India also shares border with Myanmar. So why Myanmar is not included?
No, as I said, Myanmar has not declared as any religious community. They are basically Buddhists, and no Buddhists are being persecuted there, and hardly any Buddhists are coming from Myanmar to India. It's a diverse country. No, India is a diverse. India is a country of all religions. Yes. It has got every religion Why here. Why a particular religion has been denied? No, it's not a question of denial of any religion. There is no question. These are the countries which have declared as Muslim countries. So you do not expect any Muslim to be persecuted there on a religious basis. And that is why there is no question of any Muslim coming from these places. उसके बारे में ये जो पास किया वो बहुत जरूरी था, अच्छा किया पास करके उन्होंने. अच्छा किया पास करके. हाँ जी. किस तरह से अच्छा किया आपको? किल होना चाहिए ना, जिसको सिटीजनशिप मिलनी चाहिए तो उसको मिलनी चाहिए. अच्छा. ये जो नागरिकता बिल है वो अच्छा है सबके लिए. सबके लिए यानी मुस्लिम छोड़ के सबके लिए अच्छा ही है, क्योंकि वो तीनों राष्ट्र मुस्लिम ही है. वहाँ मुस्लिमों को तो पनाह मिलेंगी, लेकिन हिंदू कहाँ जाएंगे? जो ईसाई है, क्रिश्चियन है, फिर सिख है, महाराष्ट्रीन है, जो भी है वो उधर गए हुए हैं, वो अटके हुए हैं, वो कहाँ जाएंगे? उसके लिए कौन सा देश उसको पकड़ के रखेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं. क्योंकि देखो, जो एक मजहब जो है जिसका कहीं भी आसरा नहीं है उसको अपना आसरा देना चाहिए. जैसे पारसी लोग आए थे ईरान से, तो उनको भी खंबात में रोका गया, उसको दूध का प्याला दिया कि ये हमारा मुल्क भरा हुआ है, आप कैसे रहेंगे? लेकिन वो मिलजुल के रह ले. सर, इतने लोग पहले से ही हैं, अगर और लोग और आते हैं, ठीक है? देखो, आबादी कितनी भी बढ़े उससे मतलब है ही नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान में ऐसा कोई कंट्रोल है नहीं कि आबादी कम करो. नहीं नहीं नहीं, आबादी कम तो नहीं करो सर, उसका कोई कंट्रोल नहीं है, तभी तो इतने लोग अनएम्प्लॉयड हो रहे हैं. अनएम्प्लॉयड है, उसकी वजह क्या है? क्योंकि यहाँ के जो कानून इतने सख्त है, फैक्ट्री एक्ट से लेके गुमास्ता तक के कानून. दो व्यक्ति अगर काम पे है तो उसको अमुक ऑफिस में जाएगा, गुमास्ता लाइसेंस बनाओ. चार होंगे तो और दूसरी जगह जाओ, और छः होएंगे तो और तीसरी जगह जाओ, और उसका जो है पेमेंट बहुत सारा भरना पड़ता है. तो फैक्ट्री एक्ट लग लाता है उसके तो बाद. सर, बेरोजगारी बैठे रहे. वो बेरोजगारी गवर्नमेंट नहीं किया. अभी आप समझो, एक फैक्ट्री खोला है, उसमें सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट चाहिए, दूसरा इलेक्ट्रिक चाहिए, पानी चाहिए, तीन चीज़ तो मेन है. लेकिन वो तीन चीज हासिल करके भी बेचारा फैक्ट्री वाला धंधा नहीं कर सकता. हफ्ते मांगने को हर महीने कोई ना कोई आता ही. ईमानदारी से धंधा करो, 10 कानून नड़ते, फायर ब्रिगेड वाला, बीएमसी वाला, ट्रेड लाइसेंस, एनओसी, इलेक्ट्रिक वाला, सब ये अनधिकृत है. तुम्हारा बिल एक साथ 5 साल का चढ़ा के वो देता है, कौन भरेगा इतना? तो आप कहना चाह रहे हैं सरकार की गलती है? ये सब सरकारी सब वो किया हुआ है. तो सर, यही तो मैं कह रही हूँ कि अभी आप देखो, छोटे छोटे उद्योग क्यों बंद हो गए, उसकी वजह यही है कि उसके ऊपर इतना बोझा डाला हुआ है कि बेचारा एक दो एम्प्लॉयमेंट्स रखेगा और खुद काम करेगा तो फिर पूरा नहीं होएगा. क्योंकि उसको अलग अलग डिपार्टमेंट में हर साल वो लाइन लगा के जितना बिल वो लाइसेंस का होता है उससे दो गुना तो उसको लाइसेंस का और करप्शन में चुकाना पड़ता है. तो सर, ऐसे में अगर और लोग आते हैं, ठीक है, तो उनके लिए किस तरह से जो बात? अभी देखो, और लोग आए वो सब लोग अपने अपने ढंग से ही काम करेंगे. या तो क्राइम बढ़ेगा या फिर ईमानदारी का कोई धंधा लेके आगे बढ़ेंगे. अभी अमेरिका में भी जो आते हैं, अमेरिकन लोग जो नहीं कर सकते वो बाहर के लोग आके कर रहे हैं. हिंदुस्तानी क्या, आईटी का पूरा श्रेय हिंदुस्तान को जाता है. वहाँ वो क्यों कर रहे हैं कि इधर उसको नहीं मौका मिल रहा है? यहाँ पे पैसे नहीं मिल रहे हैं सर. पैसे नहीं, मौका ही नहीं. गवर्नमेंट उसको भगा देती है, जाओ इधर नहीं चाहिए. गवर्नमेंट नहीं भगाती है. नहीं, इधर की गवर्नमेंट इतनी मनहूस है कि बोलो मत. आप खाली एक प्रोजेक्ट लेके जाओ बैंक में. आप इस फैसले से सरकार के जो संशोधन बिल है उससे खुश हैं? मैं खुश हूँ. और जितनी आबादी पड़ेगी उतना ही प्रेशर गवर्नमेंट पे आएगा. वो कुछ ना कुछ तो रास्ता निकलेगा ना आखिर.
चाइना कैसा अपने से डबल आबादी है, तो फिर वो रास्ता निकला है ना। वो अच्छा बिल है, वो अच्छा पास हुआ है, वो अच्छी बात है। वो जो बाहर के वो टेररिस्ट भारत में आता है वो रहता है, उनको नागरिकता तो नहीं देना चाहिए। वो देश के लिए, देश के अखंडता है, वो उसका धोखा है। वो अच्छी बात है, मोदी सरकार ने जो किया है काम, वो अच्छा काम है। और शिवसेना ने उनको समर्थन दिया बिल को, वो भी अच्छा है। मुस्लिम जो भारत में रहते हैं, वो मुस्लिम जो है वो भारत के नागरिकत्व उन्होंने स्वीकारना चाहिए। वो मुस्लिम भारत में रहते हैं, भारत के कोई कानून या हमारे राष्ट्रगीत है, वो हमारी राज्य घटना है, कॉन्स्टिट्यूशन है, वो नहीं मानते तो उनका अधिकार नहीं है इधर भारत में रहना। जो मुस्लिम है वो मानते नहीं, नहीं कोई जो कोई मुस्लिम है वो नहीं मानते। तो वो क्या मानते हैं? वो पाकिस्तान का समर्थन करते हैं। वो अच्छी बात नहीं है। वो जो हमारे इधर रहते हैं मुस्लिम लोग, वो हमारा कानून मानते हैं, हमारी रोज कॉन्स्टिट्यूशन है, राज्य घटना वो मानते हैं, वो हमारे देश के मुस्लिम है। वो इससे इसके सर, अगर वहाँ से लोग आते हैं, पीड़ित लोग हैं या फिर हाँ। जो भी जो आप बोल रहे हैं कि जिनको शेल्टर नहीं है वहाँ पे, या फिर जो यहाँ से आए हुए हैं या वहाँ से भगाए गए लोग हैं या जो भी है, तो उनमें सर अगर यहाँ पे, बट इसमें एक बात होती है ना कि वो रिलीजन के बारे में आ जाता है कि हमें सब, हम इंडिया इज़ अ डाइवर्स कंट्री, यू नो, ओके या जाए, तो इसमें सबका राइट है। लाइक अगर हिंदू आ रहे हैं, मुस्लिम, बुद्धिस्ट आ रहे हैं, सिख आ रहे हैं, कोई भी आ रहे हैं, तो हिंदू मुस्लिम्स के लिए भी होना चाहिए ना। इट्स लाइक व्हाई पर्टिकुलर मुस्लिम को होना चाहिए। मैंने कहा आपको कि जो हमारे धरती पर, हमारे इंडिया में जो मुस्लिम रहते हैं, वो नागरिकत्व का स्वीकार कर, नेशनलिटी उनको इंडियन है, उनका अधिकार है। वो जो टेररिस्ट आता है बाहर का, वो उधर रहते हैं, बांग्लादेशी घुसखोर जो इतने भारत में रहता है, वो उनका अधिकार नहीं। वो अच्छा है कि जो हमारे हिंदू भाई है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश या कहीं भी से, जहाँ से उनको निकाला गया है, तो उन लोग के लिए ज़मीन कौन सी है रहने के लिए? वहाँ भी उसको लताड़ रहे हैं। तो इंडिया वाले अगर हिंदू को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो वो जाएंगे कहाँ? क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ की हालत, यू नो, आफ्टर 2011 देर इज़ ओनली 1% माइनॉरिटीज़ इन पाकिस्तान। सो दे एंड एवरी डे यू आर लिसनिंग द न्यूज़ दैट द हिंदू के बलात्कार हुआ है, धर्म परिवर्तन करवाया है उनसे। तो ये सब हम सुनते हैं तो हमको दुख होता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहाँ भी कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन दे हैव टू वर्क, बट इन स्पाइट ऑफ दिस दे आर नॉट टेकिंग स्टेप्स अगेंस्ट देम। आई वांट टू से कि इंडिया इज अ डाइवर्स कंट्री, राइट? अगर उसके बारे में बात करें तो हमारे यहाँ पे सारे धर्म सब एक है, ठीक है, right. तो अगर एक पर्टिकुलर रिलीजन को मना करके उसको नहीं लेते हैं, तो आपको नहीं लगता कि ये कानून के खिलाफ है? नहीं, व्हाट आई एम लिसनिंग, व्हेन देयर आर ए सिटीजन ऑफ अदर कंट्रीज, पर्टिकुलर रीजन आई एम टॉकिंग, दे आर ऑफ ए सिटीजन ऑफ दैट कंट्री, वहाँ से उनको निकाला गया है और अपने यहाँ आ रहे हैं। नाउ इन प्रेजेंट डेज यू नो हाउ द टेररिज्म इज गोइंग, मे नॉट दे डू समथिंग और मे डू समथिंग इन इंडिया, सो आफ्टर द स्क्रूटिनाइजिंग दैट मैटर, that if India government can accept them as a citizen of India, we have no problem. But scrutinization must be of their other religious citizen. Okay. So, but sir, Myanmar is also, India also share border with Myanmar as well. Right. So, why they are not considering Myanmar? Listen, what happened in Myanmar, the rapist has almost of the Rohingyas. So, that's happening rape. On whom? Buddhist. Now Buddhist ने क्या किया, उन लोग को सबको खदेड़ दिया म्यांमार से। अभी म्यांमार से जो रोहिंग्या यहाँ आ रहे हैं, तो why we accept him? They are actually citizen of Myanmar. And Myanmar government saying they are not a citizen of us, they came from Bangladesh. Now that scrutinization has to be taken by the world in organization. लिसन इन काइंड ऑफ ए दैट, कि अगर इंडिया सब सिटीजन को यहाँ लेना चाहती है,
तो आफ्टर स्क्रूटिनाइजेशन एक्सेप्ट हिंदू, इफ द हिंदू इज देयर और वहाँ से उसको निकाल रहा है और उसका रीज़न जब हिंदू समझाता है हमके कि हमारा ये हुआ है, हमारी दो बेटी को भगा ले गए हैं, बलात्कार हुआ है, ये सब हुआ है, तो ऑन बेसिस ऑफ दैट रीज़न वी मे कंसिडर दिस केस. राइट. नो नो, आई एम नॉट टॉकिंग, आई एम टॉकिंग, वी आर नॉट, हम उनको मना नहीं कर रहे हैं, बस स्क्रूटिनाइजेशन शुड बी देयर. Should be there. How you can know, Baba, he may not do terrorism in India or not. So how you can say the Hindu will not do this? Or yeah, yeah. I'm talking okay, both talking of about everybody. Everybody. Either he is a Christian or a Muslim or a Hindu, whoever is. आज हमने बात की लोगों से नागरिकता संशोधन बिल के पास होने के बारे में, जिसमें ज़्यादातर लोगों का कहना है कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में जो हिंदू, सिख, जैन और पारसी लोग हैं, ऐसे लोगों के साथ अगर कोई धार्मिक उत्पीड़न होता है और हमारे देश की सरकार ऐसे लोगों को अपना रही है, तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है. कैमरामैन कमल के साथ दिव्या भारती की रिपोर्ट, द डेली इंडिया न्यूज़.